इस दुनिया में चेहरे कई मिलेंगे, हर चेहरा अपना लगेगा। ये तुम्हें समझदार कहेंगे, फिर तुम्हें समझौता करना पड़ेगा। माना दुनिया कठिन है मासूमियत के लिए, क्योंकि यहाँ उनकी कोई अलग बस्ती नहीं, पर बिक जाए चालाकों के बाजार में मासूमियत इतनी भी सस्ती नहीं। मासूमियत जानती सब है, पर शोर नहीं करती, समझती है सबको खुद जैसा, इसलिए शायद बोल नहीं सकती। पर जिसके जवाब में शोर ना हो वो बेचारे नहीं होते, जिसे दुनिया छोड़ दे वो बेसहारे नहीं होते। दुनिया की हर चाल को तुम अपनी तकदीर मत मानना, होने दो उनको शकुनी सा षड्यंत्र करके खुश। तुम भगवान पर भरोसा कर, बस चलते जाना, रुकना मत।